Hey, what's up guys, Avanish here and this is Boat Stone 650 and you will get this speaker around 1500 to 1400 rupees। मैंने इसे Amazon से 1400 रुपीज़ में परचेस किया था क्योंकि मेरे पास कुछ कूपन्स थे, बट अगर आपके पास भी कूपन्स है तो ये 1300 तक जा सकता है। तो बात करते हैं इसकी बिल्ड क्वालिटी की। इसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी बेहतरीन है और ये काफ़ी हैवी है। इसकी जो वेट है वो है 625 ग्राम्स और इसमें मेटल कवर है, जो नेट है ऊपर का वो मेटल का है और साइड में 2 सिलिकॉन कवर है। तो बात की जाए इसकी स्पीकर की तो फ्रंट में आपको मिल जाएगा 5 वोल्ट डुअल ड्राइवर सेटअप जिसका आउटपुट है 10 वाट का, और बैक साइड में इसके मिलेगा पैसिव बेस रेडिएटर विच ऑल्सो एक्ट्स एज अ सबवूफर। और जो साउंड क्वालिटी है इसकी काफ़ी सरप्राइजिंग एंड इमर्सिव है क्योंकि इस प्राइस पॉइंट में बहुत कम स्पीकर्स होते हैं इस क्वालिटी के साउंड प्रोड्यूस कर सकते हैं। तो जो बेस है, बेस स्लाइटली पंचियर साइड में, अगर आप EDM सॉन्ग और बेस है सॉन्ग सुनते हैं तो ये आपके लिए बहुत अच्छा होगा। और जो स्पीकर की क्वालिटी है, जो वोकल्स आते हैं वो शार्प हैं वोकल्स, और फुल साउंड में 100% में आपको थोड़ा सा डिटेक्ट करने लगेगा। आई नो कि मैं थोड़ा सा निट पिकिंग कर रहा हूँ, बट स्लाइटली ये जानना आपके लिए ज़रूरी है, स्लाइटली, बट आप नोटिस नहीं करोगे। और जो इसमें जो ट्रेबल्स हैं वो स्लाइटली मडियर साइड में, स्लाइटली, क्योंकि प्राइस पॉइंट के अकॉर्डिंगली बहुत सही है। और जो इसकी बात की जाए कनेक्टिविटी की, इसमें है ब्लूटूथ 4.2, स्प्लैश रेजिस्टेंट है, थोड़ा मोड़ा पानी सह सकता है ये। और जो ब्लूटूथ की रेंज है वो है 10 मीटर्स। हाँ, 10 मीटर्स इनफ है, उससे ज़्यादा में थोड़ा सा डिस्कनेक्ट होने लगता है 11 मीटर्स होते ही। तो 10 मीटर्स इसकी रेंज है। और इसके बॉटम साइड में मैं बोलना भूल गया था, इसमें एक होल दिया हुआ है ताकि आप इसको, ट्राइपॉड है तो ट्राइपॉड में आप इसको स्टैंड करके अपने म्यूज़िक एंजॉय कर सकते हैं। और इसमें एक LED इंडिकेटर है नोटिफिकेशन के लिए, और इसमें एक आपको मिल जाएगा चार्जिंग के लिए। और जो बॉक्स में आपको मिलेगा एक ऑक्स केबल भी मिलेगा, और ऑक्स केबल का होल भी है इसमें, और चार्जिंग केबल भी मिलेगा। तो इसमें है 1800 मिली एम्पायर बैटरी, और इसकी जो बैटरी बैकअप है वो 5 आवर्स टू 4 आवर्स है फुल साउंड में। और बट जो बोट वाले हैं वो क्लेम करते हैं 7 आवर्स। नहीं, 7 आवर्स आपको 70% टू 60% साउंड में आप अगर लिसन कीजिएगा म्यूज़िक को तो आपको मिल जाएगा 7 आवर्स। बट मुझे 7 आवर्स अभी तक मिला नहीं है, मुझे 6 आवर्स के अराउंड मिला है, मैंने देखा है। तो काफ़ी सही है, इसमें उतना कुछ बुरी बात नहीं है। और जो बात करता हूँ इसके सामने में बोट की बैचिंग है जो ठीक ठाक लग रही है। तो ऑल अराउंड ये स्पीकर काफ़ी सही है। और हाँ, एक चीज़ मैं बोलना भूल गया था, जब भी आप इसको टर्न ऑन कीजिएगा, Power on. You've plugged into Nirvana. किसी म्यूजिक के जगह Your device is ready to pair. ये ऐसा बोलता है। और जब भी आप इसको टर्न ऑफ Adios, कीजिएगा amigo. Powering on. तो नोटिफिकेशन साउंड के जगह ये वोकली नोटिफिकेशन देता है, वो काफ़ी मुझे सही लगा। और अगर आप इसका वॉल्यूम मैक्स कर दीजिएगा उसमें भी ये ऐसा ही साउंड करता है कि मैक्सिमम वॉल्यूम। तो ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी, साउंड क्वालिटी के अकॉर्डिंगली ये काफ़ी सही स्पीकर है जो कि हाईली रिकमेंडेड है। और इससे रिलेटेड जो भी स्पीकर्स होंगे जो कि इस कैटेगरी में आएंगे, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और मैं ये भी बोलना चाहूँगा कि अगर वीडियो को एंजॉय किए हो, अगर एंड तक देखे हो, आई रियली कंसिडर टू सब्सक्राइब टू माई चैनल, क्योंकि 98% पीपल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं। और मैं जो भी प्रोडक्ट इस चैनल में या फिर इस वीडियो में, कोई भी वीडियो में मैं अगर दिखाता हूँ वो मेरे खुद के पैसे के होते हैं या फिर वो मैं किसी से जुगाड़ कर लेता हूँ। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, आई कैच यू इन द नेक्स्ट वन, पीस।